अरे भगवान, ये पागल लड़का अपने फोन के पीछे गाजर को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का गाजर को मिट्टी डाल रहा है। मतलब गजब यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़की भी अपने फोन के पीछे पाउडर के डब्बे को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगती है जैसे मानो ये लड़की पाउडर को चमचे से उठा रही है। मतलब अमेजिंग यार। और अब दोस्तों, ये पागल लड़का भी अपने फोन के पीछे बड़े झींगे को रखकर कुछ दूर जाकर ऐसा करने लगता है जिसका फाइनल रिजल्ट देखकर आप भी चौंक जाएंगे। पर उससे पहले ये वीडियो खूबसूरत लड़कियों का होता था, तो आप लोग तो भर भर के लाइक कमेंट करते थे। तो आज मैं देखता हूँ अपनी प्यारी सी माँ के लिए कौन कौन इस वीडियो को एक लाइक एक सब्सक्राइब करता है और साथ ही कमेंट में आई लव यू मॉम डैड लिखता है। और जो लोग अपने माँ से ज्यादा लड़कियों को पसंद करते हैं वह कृपया इस वीडियो से दूरी रहे। और अंत में ये पागल लड़का कुछ ऐसा करने लगता है जैसे मानो ये लड़का झींगे को स्प्राइट पिला रहा है। मतलब औसम यार।